पीछे रहना। सब पीछे हट जाओ। अब और कोई उपाय है तुम्हारे पास? तुम बस देखते रहना क्या होता है। ट्रेन धीमी हो रही है। आराम से नीचे लटा दो, संभल कर, ध्यान से। ये जिंदा है? ये तो एक बच्चा है, बिल्कुल मेरे बेटे की उम्र का। सब ठीक है। हमें कुछ मिला है। हम किसी को नहीं बताएंगे। हमें छोड़ के मत जाना स्पाइडरमैन। ये मेरा है। उस तक पहुंचने के लिए तुम्हें मुझसे निपटना होगा, और मुझसे भी। और मुझसे भी। बहुत अच्छे।